चलिए इस वीडियो में हम एसएससी सीएचएल में होने वाले स्किल टेस्ट के बारे में हम जानेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये सब्जेक्ट है, यहाँ पे नंबर ऑफ के स्ट्रोक है, एग्जाम ड्यूरेशन हो गया, एग्जाम ड्यूरेशन नॉर्मल हो गया, एग्जाम ड्यूरेशन विद स्क्राइब हो गया, नंबर ऑफ टेस्ट हो गए, ये दिया हुआ है। अब यहाँ देख रहे हैं जैसे इंग्लिश टाइपिंग के लिए कितने नंबर ऑफ स्ट्रोक हैं। नंबर ऑफ स्ट्रोक 1750 हैं। टोटल 26 मिनट का टाइम है, विद स्क्राइब के साथ 31 मिनट का टाइम है इसमें। और ये देखिए मॉक 10 मिनट का होगा, उसके बाद 3 मिनट का ब्रेक है, फिर इंग्लिश टाइपिंग है, फिर सेल्फ वेरिफिकेशन 3 मिनट का है। इसका मतलब क्या है कि जब आप सिस्टम में लॉगिन करेंगे उसके पश्चात 10 मिनट तक पहले आपका मॉक चलेगा, मॉक चलने के बाद 3 मिनट का ब्रेक होगा, उसके बाद आपकी ओरिजिनल टाइपिंग 10 मिनट की स्टार्ट होगी, उसके बाद 3 मिनट का सेल्फ वेरिफिकेशन होगा। अब पूरा टोटल 26 मिनट में ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा क्या है, जैसे इंग्लिश और डीओ है। इसमें जैसे के लिए तो उतने ही हैं, 1750 की स्ट्रोक हैं। उसके बाद डीओ के लिए कितने 2000 से 2200 तक की स्ट्रोक होंगे। इनमें भी प्रोसेस सेम है। इसमें नंबर ऑफ टेस्ट 3 है, टोटल 44 मिनट का टाइम है नॉर्मल स्टूडेंट के लिए। और इसमें भी है मॉक 10 मिनट का होगा, ब्रेक होगा, उसके बाद इंग्लिश टाइपिंग होगी मेन वाली, उसके बाद फिर ब्रेक होगा, फिर डीओ के लिए फिर 15 मिनट का उसमें टाइम मिलेगा। जेएसए के लिए 10 मिनट का टाइम है और डीओ के लिए 15 मिनट का टाइम है। तीसरे पॉइंट में देखिए जैसे हिंदी टाइपिंग के लिए की नंबर ऑफ की स्ट्रोक 1500 है। यहाँ 1750 थे, यहाँ 1500 की नंबर ऑफ की स्ट्रोक्स हैं और समय उतना ही है 26 मिनट का। बाकी प्रोसेस इसका सेम है जैसे इंग्लिश और जैसे हिंदी टाइपिंग के लिए। एक बात यहाँ और ध्यान देने वाली है कि जैसे के लिए जितना भी आपकी टाइपिंग होगी हिंदी या इंग्लिश में, वो आपके ऑनलाइन फॉर्म में पहले से कंफर्म करा ली जाती है कि आप हिंदी में टाइपिंग टेस्ट देंगे या फिर इंग्लिश में टाइपिंग टेस्ट देंगे। लेकिन डीओ के लिए जो 15 मिनट की टाइपिंग होगी वो ओनली इंग्लिश में ही होगी। चौथे नंबर पॉइंट में देखिए जैसे हिंदी है, इसमें चौथे नंबर पॉइंट में जैसे हिंदी और डीओ है। नंबर ऑफ की स्ट्रोक हिंदी के लिए 1500 और इसमें 2000 से 2200 के बीच में है। टोटल 44 मिनट का टाइम है और नंबर ऑफ टेस्ट 2 हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। नंबर 1, उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि अपात्रता, त्रुटि और समय की हानि से बचने के लिए दिए गए निर्देशों को ध्यान से पढ़ें। जो भी वहाँ पर परीक्षा हॉल में आपके जो निर्देश हैं उनको ध्यान से पढ़िए, उसको पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। देखिए दूसरा पॉइंट यहाँ पर हम देखते हैं। दूसरा पॉइंट क्या दिया हुआ है, उम्मीदवार के सिस्टम में लॉगिन करने के बाद 10 मिनट का मॉक टाइपिंग टेस्ट शुरू होगा, जिसमें उम्मीदवार को मॉक टेस्ट पैसेज टाइप करके कीबोर्ड और कुंजी ऑपरेशन की जांच करेगा। मॉक टेस्ट के बाद 3 मिनट का ब्रेक टाइम होगा। यदि किसी अभ्यर्थी की सिस्टम कुंजियाँ काम नहीं कर रही तो इस ब्रेक टाइम के दौरान तुरंत पर्यवेक्षक को रिपोर्ट करके इसका समाधान करा लेना होगा। वास्तविक टाइपिंग ब्रेक के बाद तुरंत शुरू होगी। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे उसके 10 मिनट तक आपकी मॉक टाइपिंग चलेगी। मॉक टाइपिंग के बाद 3 मिनट का ब्रेक होगा। उसमें आप ये चेक कर लेंगे कि कोई भी की काम सही से काम कर रही है या नहीं काम कर रही है। अगर नहीं काम कर रही है तो उसमें जो व्यक्ति वहाँ पर गाड़ी पर लगा हुआ है उससे कहकर हम उसे चेंज करवा लेंगे। उसके बाद आपकी क्या है, ओरिजिनल टाइपिंग या मेन टाइपिंग 10 मिनट की जेएसए के लिए और डीओ के लिए जो भी है वो शुरू हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर 3 देखते हैं। ये टाइपिंग टेस्ट के लिए प्रश्न पत्र या तो हिंदी या अंग्रेजी और सीएचएसएल टियर 2 जैसे इंग्लिश टाइपिंग होगा। पॉइंट नंबर 4 हम देखते हैं आगे। आवेदन में उल्लिखित भाषा विकल्प के आधार पर उम्मीदवार केवल हिंदी या अंग्रेजी में अपना टाइपिंग दे पाएंगे। देखिए जैसे के लिए हमने पहले ही बताया था कि जो आप ऑनलाइन फॉर्म में जो पहले आप फिल किए होंगे या हिंदी में या अंग्रेजी में, उसी के अनुसार आपकी टाइपिंग वहाँ पर परीक्षा हॉल में होगी। आगे बढ़ते हैं, मेन 7वां पॉइंट देखते हैं। यहाँ पर हम क्या है, अंग्रेजी के टाइपिंग टेस्ट के लिए कीबोर्ड लेआउट इंग्लिश यूएस चुनना होगा। अंग्रेजी के टाइपिंग के लिए ये वाला लेआउट चुनना होगा हमें। और 8वें नंबर पॉइंट में देखिए हिंदी की टाइपिंग के लिए ये इनस्क्रिप्ट हिंदी, कृतिदेव हिंदी, ये जो भी दिया है फ़ॉन्ट, ये हमें वहाँ से सिलेक्ट करना होगा। देखिए पॉइंट नंबर 9 क्या है कि परीक्षा में के समय विशेष कुंजी या किसी भी कुंजी का उपयोग ना करें जो प्रदर्शित पाठ में दिए गए शब्दों के टाइपिंग के लिए आवश्यक नहीं है। ये 9वां नंबर पॉइंट हो गया। आगे बढ़ते हैं हम आगे, मेन इम्पॉर्टेंट जो है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये पॉइंट नंबर 14 हम देखते हैं। परीक्षा के दौरान धैर्य रखें और शांत रहें। इसमें किसी भी समस्या के लिए निरीक्षक से आप संपर्क कर सकते हैं। कोई भी अगर कीबोर्ड एरर हो जाता है या कीबोर्ड ठीक से काम नहीं करता परीक्षा के दौरान, या मशीन या कंप्यूटर ऑटोमेटिक शट डाउन हो जाता है, या पावर इंटरप्शन हो जाता है, या फिर आर्टिफिशियल एक्सपायरिंग सेशन, या फिर कंप्यूटर चलते चलते अचानक से बंद हो जाता है, या किसी भी प्रकार की ऐसी समस्या आपको टाइपिंग करने में लगती है तो आप तुरंत वहाँ के पर्यवेक्षक से संपर्क करें। चलिए पॉइंट नंबर 15 देखते हैं
कि ऐसे इसमें क्या कहा गया है, जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको अतिरिक्त समय के लिए आवश्यकता है, तो उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए प्रत्येक सत्र में जितनी भी ओरिजिनल टाइपिंग होगी उसमें 5-5 मिनट का अधिक समय उनको क्या है दिया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 16 नंबर पॉइंट देखते हैं कि मॉक प्रैक्टिस और वास्तविक टाइपिंग टेस्ट के बीच 3 मिनट का ब्रेक होगा। मॉक और जो ओरिजिनल टाइपिंग होगी उसके बीच 3 मिनट का आपका ब्रेक होगा। पॉइंट नंबर 17 देखते हैं। यदि अभ्यर्थी CHSL Tier 2 JSA और DO दोनों दे रहे हैं तो प्रत्येक टेस्टों के बीच में 3-3 मिनट का ब्रेक होगा। यहाँ देखिए, यहाँ इस वाले सेक्शन में 3-3 मिनट के 2 ब्रेक दिए हैं। एक ये 3 मिनट का ब्रेक दिया हुआ है, एक ये 3 मिनट का ब्रेक दिया हुआ है। इस तरह ये इंग्लिश वाला हो गया ऊपर वाला। ये हिंदी वाले में भी देखिए, हिंदी वाले में भी इसमें भी 3 मिनट का ब्रेक दिया गया है, एक इसमें भी 3 मिनट का ब्रेक दिया गया है। तो पॉइंट नंबर 18 देखते हैं हम यहाँ पर। पूर्ण परीक्षा के अंत में 3 मिनट की अवधि के साथ एक अनिवार्य प्रश्न वाला एक स्व सत्यापन होगा। उम्मीदवारों को यह सुनिश्चित करना होगा कि परीक्षार्थ छोड़ने से पहले उन्होंने सत्यापन प्रक्रिया पूरी कर ली हो। ऐसा न करने की स्थिति में उम्मीदवारी रद्द की जा सकती है। आपको एग्ज़ाम सेंटर से निकलने से पहले वहाँ पर परीक्षा पूर्ण होने के पश्चात आपको सत्यापन या वेरिफिकेशन अवश्य करवाना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम।